पुढे काय निवड निवड केलं तर मी काय करू सुनाव आहे आपण आपण लोक आहेत निवडणुका आहेत निवडणुका पूर्णपणे ताब्यात घेण्याचा हा प्रयत्न आहे जिंकण्याची खात्री नसल्यामुळे निवडणूक यंत्रणा ताब्यात घ्यायची असेल तर सगळ्यात आधी निवडणूक आयोग ताब्यात घ्यावा लागतो आणि निवडणूक आयोगावर आपले होयबा नेमावे लागतील त्यानुसार जर हा निर्णय झाला असेल तर त्यात आश्चर्य वाटण्यासारखं काय आहे घटनात्मक पद्धतीने ही निवड झालेली नाही घटनात्मक पद्धतीने चुनाव निवडणूक आयोग काम करत नाही हे अलीकडच्या त्यांनी घेतलेल्या निर्णयामुळे स्पष्ट झालेलं आहे जा। आता जे दोन निवृत्त सनदी अधिकारी निवडणूक आयोगावर आचारसंहिता लागण्याच्या काही तास आधी मोदी सरकारने नेमलेले आहेत त्यांच्याकडून या देशाच्या जनतेला आणि लोकशाहीला कोणतीही विशेष अपेक्षा नाही मात अशी आहे की चुनाव यंत्रणा पुरे आपले कब्जे मे येणे काही ये प्रयास आहे दस साल से हो रहा है चुनाव आयोग आयोग की निष्पक्षता निस, उसका स्वतंत्रता के ऊपर हमेशा मोदी सरकार के रहते हुए सवाल उठाए गए अगर भारतीय जनता पार्टी को चुनाव कब्जे में लेना है जितना नहीं है कब्जे में लेना है तो सबसे पहले चुनाव आयोग कब्जे में लेना होगा और चुनाव आयोग में यस बॉस यस सर वाले जो उनके लोग हैं उनको अपॉइंटमेंट करना होगा चुनाव आयोग दस साल से कानून संविधान के आधार पर नहीं चल रहा है, एक चल रहा है। बीजेपी लॉबी चला रही है दो निवृत्त अधिकारी को आप चुनाव आयुक्त के तौर पर अपॉइंट किया है उनसे कोई हम उम्मीद नहीं रखते न हमारा लोकतंत्र न हमारा देश सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स ये जो गेमिंग और गैबलिंग कंपनी ने परचेस किए हैं और ये बॉन्ड्स किसको दिया है सबको मालूम है फिर भी छत्तीसगढ़ में जब चुनाव हो रहा था तो वहाँ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के ऊपर इसी मामले में रेड हो गई गेमिंग एप्स के मामले में मालूम है ना लेकिन यही गेमिंग एप्स गेमिंग कंपनी कंपनी तेरह हजार करोड़ के इलेक्ट्रल बॉन्ड्स खरीदते हैं और वो इस देश के सत्ताधारी पार्टी के खाते में वो पैसा जाता है मेगा इंजीनियरिंग अब देखिए मेगा इंजीनियरिंग को कितना कॉन्ट्रैक्ट मिला है बीके में बुलेट ट्रेन का कॉन्ट्रैक्ट हो या और कोई कॉन्ट्रैक्ट हजारों करोड़ के कॉन्ट्रैक्ट देकर उनसे सैकड़ों करोड़ का इलेक्ट्रल बॉन्ड्स खरीदा गया है लिया गया है ये सीट जहां मैं खड़ा हूं यही सीट है मुझे मालूम नहीं उस बारे में लेकिन आज मीटिंग है शाम को आज आप शाम को बैठेंगे वेणुगोपाल जी आ रहे हैं शरद पवार साहब भी आएंगे और मुझे लगता है लगभग सभी मामले सवाल हो गए हैं सुलझा गए हैं मुंबई की जो सीटें हैं उसके बारे में कोई डिस्प्यूट नहीं महाराष्ट्र के एक दो सीटें होगी उसके बारे में शायद चर्चा हो सकती है लेकिन सीट शेयरिंग लगभग पूरा हो गया प्रकाश आम्बेडकर जी की मीटिंग को प्रकाश आम्बेडकर जी हमारे महाविकास आगाड़ी के सदस्य है पहले वाले मीटिंग में प्रकाश जी आए थे आज जो हम बैठे हैं कांग्रेस एनसीपी में थोड़ी बहुत जो बातें चल रही है उसके ऊपर चर्चा होगी हमने वंचित बहुजन आघाड़ी को एक प्रस्ताव दिया है चार चार जगह का अब उनको विचार करना है उसके ऊपर उनको विचार करके आना है कि ये चार सीट हमने जो प्रस्ताव दिया है जो उनने मांगी थी हमसे जब तक उनका प्रस्ताव के ऊपर उनकी चर्चा पार्टी में नहीं होती तब तक हम क्या चर्चा करेंगे लेकिन प्रकाश अंबेडकर जी से भी हम अलग से चर्चा करेंगे कोने कोणाला पाड़त नहीं नहीं। में नहीं। हे पाडापाडीचं भूत कोणाच्या मानगुटीवरती का बसतंय मला माहित नाही महाविकास आघाडीमध्ये कोणीही कोणाला पाडापाडी करणार नाही आम्हाला भाजपला पाडायचं आम्हाला हुकुमशाहीला पाडायचं हे प्रकाश आंबेडकर साहेबांना माहिती आहे आजची बैठक महाविकास आघाडी म्हणून होत नाही किंवा काँग्रेस आणि राष्ट्रवादीमध्ये एखाद्या दुसऱ्या जागेवरून काही चर्चा होते किंवा शिवसेना आणि काँग्रेसमध्ये एखाद्या दुसऱ्या जागेवरून काही चर्चा बाकी आहे त्या होत आहेत आणि एक त्या एकत्र होत नसून स्वतंत्रपणे होत आहेत उद्या जर आम्हाला असं वाटलं की प्रकाश आंबेडकर आणि आमच्यात काही चर्चा करणं गरजेचं आहे त्या आम्ही व्यक्तिगतरित्या स्वतंत्रपणे करू वंचित बहुजन आघाडीला आम्ही चार जागांचा ता प्रस्ताव त्यांच्या समोर ठेवलेला आहे आणि त्या चार जागा त्यांनी जे जा आम्हाला यादी दिली होती सत्तावीस जागांची त्यातल्या चार जागा आणि त्या चार जागांवरती आता वंचित बहुजन आघाडीच्या नेत्यांनी निर्णय घ्यायचा आहे आणि त्यांनी आम्हाला कळवायचं चा। आहे की या चार जागा संदर्भात त्यांची भूमिका काय आहे याच्यामध्ये बोलवण्याचा न बोलवण्याचा मान सन्मानाचा प्रश्नच येत नाही आम्ही कोणाला एकमेकांना निमंत्रण देऊन बोलवत नाही महाविकास आघाडी हे कुटुंब आहे प्रत्येकाने कधी येऊन त्या बैठकीत किंवा आमच्या चर्चेत सामील होऊ शकता समाज माध्यमातून ट्विटर वरू, फेसबुक वरून कोणत्याही आघाडीच्या जागा वाटपाची चर्चा कधीच केली जात नाही आम्ही करत नाही आपण पाहिलं असेल अजिबात बैठकींचा सिलसिला सुरू नाही काल आम्ही सगळे चांदवडला राहुल गांधी यांच्या मेळाव्यासाठी गेलो तिथे आमची शरद पवार साहेबमध्ये राहुल गांधी चर्चा झाली या विषयांवर चर्चे सन्दर्भ अमलबावनी कई गोष्टी क्या आम्मी आज एकत्र बसता हूं आप मुंबई में देखिए आप महाराष्ट्र में देखिए कोई किसी का बेटा है कोई किसी के बेटे है कोई किसी की भतीजी है आ पीयूष गोयल के पिताजी बीजेपी के ट्रेजर थे बड़े नेता थे ये बात सही है ना आप मुंबई में देखिए आप महाराष्ट्र में देखिए कोई किसी का बेटा है कोई किसी के बेटे है कोई किसी की भतीजी है पीयूष गोयल के पिताजी बीजेपी के ट्रेजर से बड़े नेता थे है ना परिवारवाद और कितने नाम ले लेंगे? बहुत नाम है इसे नवीन का है? शिंदे कि अजित पवार गोला स्क्रिप्ट हे संघ कार्यालयातून येतो किंवा भाजपच्या कार्यालयातून येतं यात नवीन असं लपून असं काहीच राहिलेलं नाही ते कुठे स्वतःच्या स्वतःची भाषा बोलत आहेत तसं असतं तर त्यांनी शरद पवार यांच्यावरती अत्यंत घानाट्या शब्दामध्ये टीका केली नसती हे भाजपचं धोरण आहे संघाचं धोरण आहे आणि ते अजित पवार व्यक्त करत आहेत रिपोर्ट आहे रिपोर्ट सामने आणे दो सभी पार्टीशी चर्चा होणे दो अब 2024 में तो नहीं होने जा रहा है ना वो तो आगे की बातें आगे सोचिए सबसे पहले अमित शाह अपना स्टैंड क्लियर करे पुलवामा क्यों हुआ उसके लिए जिम्मेदार कौन है उसका राजनीतिक फायदा किसने लिया सबसे पहले अमित शाह ये स्टैंड क्लियर करे कश्मीरी पंडितों की घर वापसी कब होगी आप विदेशों विदेशी जो लोग हैं हमारे उनकी घर वापसी की बात करते हो लेकिन कश्मीरी पंडित जिनके ऊपर आपने वोट मांगे हैं तीन सौ सत्तर का नारा दिया था हटाने का उनकी घर वापसी क्यों नहीं हो रही है वो आप पहले जवाब दीजिए मणिपुर के लोग जो हमारे देश का हिस्सा है अपना घर बार छोड़कर भाग रहे हैं अपने यहाँ ही निर्वासित हो रहे हैं उनको आप कब सहारा दोगे उस बारे में आप अपना स्टैंड क्लियर ईडी इवाई सुरू होती ईडी कार्रवाई थाम शेकडो कोटी रुपयाचे इलेक्ट्रल बॉन्ड्स हे भारतीय जनता पक्षाच्या खात्यामध्ये जमा झाला अजिबात नाही जे गद्दार गेले ते आमच्यासाठी मेले जे राहिले मावळे त्यांनी संघर्ष करून लढून तुरुंगवास होऊन आमच्या हा पक्ष उद्धव ठाकरे यांच्या नेतृत्वाखालचा पक्ष जिवंत ठेवला वाढवला आणि आता आम्ही जिंकण्याच्या मार्गावर आहोत आणि त्या गद्दारांशिवाय आम्ही हा पक्ष आता उभा केला गेल्या दीड दोन वर्षामध्ये त्याच्यामुळे गद्दारांच्या संदर्भात हे दरवाजे उघडे नाही कोणते मुद्दे नाही आहेत ही एक औपचारिक बैठक आणि यापुढे कोणती बैठक होणार नाही शेवटचा आज करोनाचं काम चालू आहे यादीवर ती झाली तर आम्ही लवकरच त्या संदर्भात घोषणा कर त्या आहे दोन रुपया मी क्या होता है? चुनाव है तो जनते की मोपर दोन रुपया मार द्या लाखों करोड़ रुपया पहले जनता के पॉकेट से वसूला है आ, उसका क्या है जब मनमोहन सिंह की सरकार थी तो सिलेंडर चार सौ रुपया था अब ग्यारह सौ रुपया है अब दो रुपया कम कर दिया उससे क्या होता है वैसा ही ये डीजल पेट्रोल का है ये जो गेमिंग और गैबलिंग कंपनी ने परचेस किए हैं, और ये बॉन्ड्स किसको दिया है सबको मालूम है फिर भी छत्तीसगढ़ में जब चुनाव हो रहा था तो वहाँ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के ऊपर इसी मामले में रेड हो गई गेमिंग ऐप्स के मामले में मालूम है ना? लेकिन यही गेमिंग एप्स गेमिंग कंपनी गैमलिंग कंपनी तेरह हजार करोड़ के इलेक्ट्रिकल बॉन्ड्स खरीदते हैं और वो इस देश के सत्ताधारी पार्टी के खाते में वो पैसा जाता है मेगा इंजीनियरिंग अब देखिए मेगा इंजीनियरिंग को कितना कॉन्ट्रैक्ट मिला है दिके से में बुलेट ट्रेन का कॉन्ट्रैक्ट हो या और कोई कॉन्ट्रैक्ट हजारों करोड़ के कॉन्ट्रैक्ट देकर उनसे सैकड़ों करोड़ का इलेक्ट्रल बॉन्ड्स खरीदा गया है लिया गया है आ? पाकिस्तान की कंपनी है उसमें ये पाकिस्तान की कंपनी यहां इलेक्ट्रल बॉन्ड खरीदी करती है और बीजेपी के खाते में पैसा जाता है इसलिए ऐसी बहुत कंपनियां है जिसके ऊपर ईडी सीबीआई ने रेड्स की है एक्शन ली है और उनका पैसा इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स के माध्यम से राजनीतिक दलों के खाते में जाता है खास करके जो सत्ता है उनके खाते में जाता है तो प्रधानमंत्री जी का जो न खाऊंगा ना खाने दूंगा का जो नारा है वो तो कहा जाता है एक उद्योगपति प्रधानमंत्री से मिलता है दूसरे दिन इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स खरीद कर भारतीय जनता पार्टी के खाते में पैसा जाता है का सबसे बड़ा सूत्र कोई होगा तो प्रधानमंत्री कार्यालय पीएम केयर फंड यही लोगों ने पैसा दिया है इसलिए तो नाम नहीं सामने दे रही लाखों करोड़ जमा हुए पीएम केयर जो तो प्राइवेट फंड है और बताया गया कि ये सरकारी फंड है ये प्रधानमंत्री कार्यालय का फंड है लेकिन ये पूरी तरह से प्राइवेट ट्रस्ट प्राइवेट फंड है उनको भी यही लोगों ने पैसा दिया है इस देश के इतिहास का ये सबसे बड़ा घोटाला सबसे बड़ा स्कैम है और मोदी सरकार को प्रधानमंत्री मोदी को अगर नैतिकता होगी तो एक दिन में एक दिन भी वो सत्ता पर नहीं रहेंगे अगर नैतिकता के आधार पर बात करें तो आप सभी कंपनी देखिए उसमें से लगभग 350 कंपनी ऐसी है जिसके ऊपर केंद्रीय जांच एजेंसी ने रेड्स दी और जिनके ऊपर रेड्स होनी चाहिए एक्शन होनी चाहिए उनके ऊपर रेड्स नहीं हुए वो लोगों का चंदा भी भारतीय जनता पार्टी के खाते में चला गया है ये सीट जहां मैं खड़ा हूं यही सीट है मुझे मालूम नहीं उस बारे में लेकिन न आज मीटिंग है शाम को आज आप शाम को बैठेंगे वेणुगोपाल जी आ रहे हैं शरद पवार साहब भी आएंगे और मुझे लगता है लगभग सभी मामले सवाल हो गए हैं सुलझा गए हैं मुंबई की जो सीटें है उसके बारे में कोई डिस्प्यूट नहीं है महाराष्ट्र की एक दो सीटें होगी उसके बारे में शायद चर्चा हो सकती है लेकिन सीट शेयरिंग लगभग पूरा हो गया प्रकाश आम्बेडकर जी की मीटिंग को प्रकाश आम्बेडकर जी हमारे महाविकास आगाड़ी के सदस्य है पहले वाले मीटिंग में प्रकाश जी आए थे आज जो हम बैठे हैं कांग्रेस एनसीपी में थोड़ी बहुत जो बातें चल रही है उसके ऊपर चर्चा होगी हमने वंचित बहुजन आघाड़ी को एक प्रस्ताव दिया